क्या आपको पता है फार्टिंग प्रैंक सबसे मजेदार और अनोखे प्रैंक्स में से एक है। आज हम आपके लिए लाए हैं कुछ ऐसे फार्टिंग फनी मोमेंट्स जो आपको हंसी से लोटपोट कर देंगे। जब कोई अचानक से पाद देता है तो उसका रिएक्शन देखने लायक होता है। देखिए कैसे लोग शॉक्ड होते हैं और फिर वो अपनी ही हंसी पर काबू नहीं रख पाते। ये कहाँ पाद दिया इसने। कभी कभी तो खुद प्रैंक करने वाला भी हंसते हंसते लोटपोट हो जाता है। ये पल न सिर्फ मजेदार होते हैं बल्कि यादगार भी बन जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये फार्टिंग फनी मोमेंट्स पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। धन्यवाद हमारे वीडियो को देखने के